बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माइंड बॉडी एंड सोल। मेरा नाम नदीम अख्तर। मैं सोच रहा था नाजरीन कि मौसम सरमा में जब रातें तवील हो रही हैं और दिन मुख्तसर हो रहे हैं, सूरज बादलों की ओर अक्सर छुपा रहता है, सर्द मौसम जहन को और दिलों को उस तरह से वल्वला अंगेजी नहीं दे रहा कि जैसे जिसकी हमें ज़रूरत होती है। दिल में जो रमक, जज्बा और तवानाई चाहिए होती है, उसका कुछ ना कुछ इफेक्ट इस सीज़न का ज़रूर होता है। मेरा दिल ये चाहा कि किसी एक ऐसे मौजू का तायुन किया जाए, to select a topic which could give us a sense of a freedom, जो दिल को गरमाए, जो घुटन का एहसास है उसको कम करे। सीजन और सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर्स इज़ अ वेल नोन फिनोमेनन और ख़ास तौर पर मगरिब में ये ज़रूर असर करते हैं, इंसानी मिजाज पर असर करते हैं। और मेरा ये ज़ाती अपनी वालदा के जाने के बाद ये पहला मौसम सरमा है, और तो मुझे भी इसकी शिद्दत का एहसास है। तो सोचा कि एक ऐसे पावरफुल किसी टॉपिक का तायुन किया जाए, उसको आपके साथ शेयर किया जाए कि जिससे हमें तवानाई मिले। तो मेरा आज का मौजू है बर्ड्स, और जो उसका उन्वान आपके सामने अभी आएगा और उसका फिर मैं आपको बैकग्राउंड दूंगा, वो ये कि आज का मौजू है फ्रॉम बर्ड्स टू गॉड। इसका पर्सपेक्टिव क्या है, इसका पस मंज़र क्या है, वो मैं अभी आपके सामने उसको आपके सामने पेश करूंगा। लेकिन उससे पहले ये बात कि परिंदे अपने आगाज से अपनी परवाज तक और अपनी परवाज से अपनी आवाज़ तक एक फ्रीडम का, एक आज़ादी का सिंबल है, फ्री विल का, जिसकी हमें ज़रूरत है। इस हवाले से कि ये परिंदे, these birds have an enormous role in the impact that they can have upon us, हम पर असर पसीर हो सकते हैं। लेकिन जो उन्वान है, उसकी जो बुनियाद है कि फ्रॉम बर्ड्स टू गॉड, यानी परिंदों से खुदा तक, इसकी जो बुनियाद है वो मौलाए इल्म का ये कौल आपके साथ उसकी शहादत हासिल करता हूँ, और उसके पस मंज़र में फिर हम इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। मेरे मौला फरमाते हैं, मौला इल्म फरमाते हैं कि मेरा खुदा वो है, मेरा खुदा वो है जो रात की तारीकी में दरख्त की शाखों पर सोते हुए परिंदों को गिरने नहीं देता। मौला फरमाते हैं there must be, it has to be my God who saves and protects, gives them the balance to these birds when they are sleeping on the branches of the tree. मैं इस मौजू को थोड़ा सा वाज़े करूं कि मुझे यूं लगता है, और आपको भी शायद इसका एहसास हम मिल के करें, कि मौला का ये जो फरमान है वो इस बात पे हमें हमारी सोच को आमादा करने पर मजबूर कर रहा है कि इफ़ यू ऑब्जर्व, अगर हम नेचर के, कुदरत के, फितरत के फिनोमेनन्स को ऑब्जर्व करें, तो हम हक और हकीकत तक पहुंच सकते हैं। किस तरह से ये बात परिंदों पर
इस प्रोग्राम की इस सीरीज़ में, क्योंकि ये एक इंतहाई दिलचस्प मौजू लगा मुझे और इस पर मैं जब भी सोचता रहा हूँ उस हवाले से, चाहे वो परिंदों के घोंसले हों, चाहे उनकी उड़ान हो, चाहे उनकी माइग्रेशन हो, मैं सारी इन बातों पर आता हूँ। लेकिन और इस प्रोग्राम की सीरीज़ में या 2-3 एपिसोड्स में हम इस फिनोमिनन को ऑब्ज़र्व करेंगे और मौलाए इल्म के कॉल की रोशनी में हम ये देखेंगे, वी विल एक्सप्लोर द जर्नी इन द लाइट ऑफ मौला एडवाइस, दैट हम खुदा इन छोटे से नाजुक से बज़ाहिर नज़र आने वाले परिंदों की ज़िंदगी को अगर हम एनालाइज करें और उसको देखें तो हम हैरान रह जाएंगे कि इसके पीछे जो ये इनके आगाज़ से इनकी परवाज़ तक और उनकी उड़ान से उनकी आवाज़ तक ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल के पीछे अगर खुदा नहीं है तो फिर कौन है? हम इसमें बहुत सारे सवालात आपके साथ जनरेट करेंगे, लेकिन जो बुनियादी the question will be raised, which will be the in this explorative journey of bird's life, for example कि ये जो देखिए how the collection of certain chemicals within a shell, एक एग के अंदर कलेक्शन ऑफ केमिकल्स है जनाब, कुछ प्रोटीन्स हैं, कुछ कार्बोहाइड्रेट्स हैं, पानी है, सोडियम है, मैग्नीशियम है. It's just the collection of various chemicals. और फिर ये केमिकल्स किस तरह से जिंदगी में तब्दील हो जाते हैं? What? कौन है जो इन बेजान केमिकल्स के अंदर जिंदगी डाल देता है? ये प्रोसेस क्या है कि कोई आज तक यही सारे केमिकल्स जो इस एग के अंदर मौजूद हैं अब किसी लैब में जमा करके एक शेल के पीछे रख दे तो क्या वो उसमें से एक जिंदगी उभर सकती है? जवाब है नहीं. और इसके बाद इसकी मुख्तलिफ हवाले हैं, हम इससे बात करेंगे. जैसे मैंने गुजारिश की, फ्रॉम बर्ड्स टू गॉड एंड व्हाट इम्पैक्ट इट हैज़ ऑन अस एंड आवर माइंड, उसके हवाले से भी बात होगी. हम लेयर बाय लेयर एक्सप्लोर करेंगे इन द सीरीज ऑफ दीज प्रोग्राम्स. फिर ये कि ये जो मुझे सबसे ज़्यादा इंट्रीगिंग लगता है और इसकी आगे चलकर हम आपसे बात करेंगे कि हाउ दे नो टू बिल्ड अ नेस्ट, ये घोंसले कैसे बनाते हैं. कभी मैं आपके साथ आगे चल के वो वीडियो भी किसी मरहले पे आपने देखा होगा, शाखों की ऊंचाइयों पर तेज हवाओं के झोंकों के दरमियान ये नाजुक तिनकों से बना हुआ शेल्टर मजबूत रहता है, मौजूद रहता है. कैसे रहता है? इसके पीछे एक आर्किटेक्चरल मार्वल है, एक साइंस है जिसका जिक्र आपसे आगे होगा. It's not just built by a random chance. It is an architectural acumen that's being used by these birds to create that nest which resists the storms, the rain, the wind. कैसे? और फिर इसके हवाले से बात होगी कि ये कैसे जानते हैं. सवाल होंगे, सवाल करेंगे, सवाल जनरेट करेंगे आपके साथ और आहिस्ता लेयर बाय लेयर उसके आंसर्स को देखेंगे कि जब इनमें से कई बर्ड्स ऐसे होते हैं जो माइग्रेट करते हैं, thousands and thousands of miles are being covered by these migratory birds. What? How? Without any navigation systems. ये क्या है?
इसका सवाल के जवाब को जानेंगे, फ्रॉम बर्ड्स टू द गॉड। और फिर जो इस वक्त मेरा जो उन्वान है कि ये अगर सिर्फ यही फिनोमेनन मौला इल्म की, मौला कायनात की इस कॉल की रोशनी में कि इसके पीछे एक ज़ात है, मैं आपको ये एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहता हूँ जो आपकी स्क्रीन पे अभी नमूदार होता है। देखिए, ये पहले मैं आपको इसका मुशाहिदा करने का ये जो बर्ड्स हैं, ये मुशाहिदा किया आपने, ये सैकड़ों नहीं हैं, ये हजारों नहीं हैं, ये लाखों बर्ड्स, ये एक नेचुरल फिनोमेनन है कि आपको और मुझे हैरत हुई कि ये कैसे मुमकिन है। हाउ ऑन अर्थ दिस इज पॉसिबल दैट ये कोई कहते हैं कि कोई 7.5 लाख बर्ड्स इज अ सर्टेन टिपिकल स्पीशी है जो एक साथ फिजाओं में उड़ते हैं। ये हाउ दे ग्रुप टुगेदर, ये स्लाइड्स आपके सामने, हाउ ऑन अर्थ दे कैन ग्रुप टुगेदर। एंड देन व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आपने देखा कि ये हजारों नहीं है, सैकड़ों नहीं है। एक छोटा सा, मैंने इनकी जिंदगी से एक छोटा सा क्लिप आपके सामने रखा है कि बज़ाहिर से ये आम से नजर आने वाले परिंदे एक शाहकार है, इनकी जिंदगी और उसका इम्पैक्ट एक शाहकार है। नाउ they obviously when they, I mean, what I'm trying to establish here, that there is something extra which is happening, and we just can't ignore that by saying it's a merely a coincidence or a science. Now, building this up, building this phenomenon in the context of my program, and just one of the clips from their lives to establish where I'm coming from. Now this is about 7.5 लाख परिंदे एक ग्रुप में उड़ते हैं, और फिर आपने उनकी कर्लिंग एंड टर्निंग और वो मोमेंट्स को देखा है, हाउ दे कम्युनिकेट विद ईच अदर। और ये फिनोमेनन आपने वैसे भी कम परिंदों में भी देखा होगा। एंड आई वांट टू कम टू अ पॉइंट ऑफ व्हाट आई कॉल एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन। मैं इसकी बात आपको समझाता हूँ, उसका कोशिश करता हूँ समझने की आपके साथ, कि विदाउट एनी कम्युनिकेशन, ऑब्वियसली जब 7.5 लाख परिंदे एक साथ उड़ रहे हों और उन्हें अपने ट्रैक्स का विद इन माइक्रो मिली सेकेंड अंदाजा हो सके, विद इन अ मिलियंथ ऑफ अ सेकेंड they turn from one direction to the other, there must be how they communicate. तो ये सवाल इसका अभी इसके साथ ही अगर हम कर लें तो ये मुमकिन नहीं है। There must be a communication of waves. Now I'm getting you to a different paradigm of what is called an extrasensory perception, and I would like to, using this phenomenon, मैं आपके साथ ये शेयर कर सकूं, इस कॉन्सेप्ट को आप तक पहुंचा सकूं, महसूस कर सकूं कि ये क्या phenomenon है। There must be a waves, there must be
a form of a communication in form of waves which are super duper fast waves. And they do not require the common five senses जो हवासे खमसा हैं. इसके बियॉन्ड ये कम्युनिकेशन करते हैं. Obviously this is a logical analysis. They must have these waves communicated between them, and this is being given to them by the Almighty. और अच्छा देखिए, मैं इस बात को जब परिंदों में जब हम कहते हैं कि एक छठी हिस्स होती है, दिस इज सिमिलर कॉन्सेप्ट कि जहाँ इंट्यूशन होता है, इदराक आपको महसूस हो जाती हैं चीज़ें. मैं उस कॉन्सेप्ट की तरफ आपका ये इस वक्त मेरा मौजू नहीं है, लेकिन मैं इस कॉन्सेप्ट को आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ कि देयर इज़ अ फॉर्म ऑफ अ कम्युनिकेशन दैट एग्जिस्ट्स which is beyond our five senses. It's not based on light waves, it's not based on sound waves, touch, taste, hearing. So these birds must have that ability given to by the Almighty to communicate beyond these physical dimensions. Now, when the birds can have it, why the humans can't have it? Now मैं एक छोटी सी आपको मिसाल देके फिर बात को और आगे बढ़ाता हूँ और तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ता हूँ. देखिए इस वक्त भी मतलब आपको अगर ये बात मायूब सी महसूस हो कि मैं कोई पैराफिजिकल या पैरा नॉर्मल फिनोमेनन की बात कर रहा हूँ, तो मैं इसी वक्त एक एग्जाम्पल के साथ अपने इस दावे को आपके सामने जस्टिफाई कर सकता हूँ. देखिए इस वक्त हमारे पास ये लाइट मेरी तरफ आ रही है. मेरे पास, मेरी आइज़ के पास सिर्फ एक हद तक वो रिसेप्टर्स या वो एबिलिटीज़ मौजूद हैं कि जिसको मैं या हमारी आँख देख सकती है. लेकिन रोशनी की एक, जैसे ये आपको स्पेक्ट्रम नज़र आ रहा है कि एक ख़ास स्पेक्ट्रम, एक ख़ास वेवलेंथ की लाइट्स हम सिर्फ देख सकते हैं. लाइट्स की, नूर की और बहुत सारी वेव्स मौजूद हैं जिसका इदराक हम अपनी आँख के ज़रिए महसूस नहीं कर सकते. वी डू नॉट हैव दोज रिसेप्टर्स एंड सेंसेस टू डिटेक्ट दैट लाइट विच एग्जिस्ट. तो कहने का मकसद ये कि जिस चीज़ को हम देख ना सकें, परख ना सकें, छू ना सकें, इसका मतलब ये नहीं है कि वो एग्जिस्ट नहीं करती. इस वक्त हमारे पास फॉर एग्जाम्पल अल्ट्रावेव लाइट्स भी मौजूद हैं. वी डू नॉट बीइंग ह्यूमंस, हम उस लाइट को परसीव ही नहीं कर सकते. बट दैट डजंट मीन इट डजंट एग्जिस्ट. तो मैं जो बात कर रहा हूं कि द कम्युनिकेशन कैन एग्जिस्ट बिकॉज ऑफ द वेव्स, वी डू नॉट नेसेसरली रिकग्नाइज बाय देयर फाइव रिसेप्टर्स. फॉर एग्जाम्पल, अच्छा जी, अल्ट्रावेव लाइट्स जब से दुनिया बनी है मौजूद थी. मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाह रहा हूँ. ये लाइट, ये फॉर्म ऑफ एनर्जी जब से कायनात बनी है मौजूद थी. हम इसे देख नहीं सकते थे तो हम जान नहीं सकते कि ये एग्जिस्ट करती है. लेकिन जब हमारे पास ऐसे रिसेप्टर्स डेवलप हुए, एक ऐसे सेंसर्स डेवलप हुए, तो हमने जिसकी कैपेसिटी हमारी आँख से, हमारी बसारत से कहीं गुना ज़्यादा थी, तो उन्होंने डिटेक्ट कर लिया. आज 50, 60, 70 साल के दौरान हमने वो रिसेप्टर्स तैयार कर लिए, तो अब हमने उसे यकीन कर लिया. तो मेरा इस्तदलाल ये है, what I'm trying to say that energy in different forms still exists, but we do not have the means or technology to recognize them. लेकिन क्या हमें अगले 100 साल इंतज़ार करना चाहिए किसी ऐसी एनर्जी या ऐसी एनर्जीज़ पे बिलीव करने के लिए कि जब तक उनके रिसेप्टर्स, उनके सेंसर्स, वो टेक्नोलॉजी आए कि वो उनको डिटेक्ट कर सके, तो फिर हम मानेंगे कि जी ये फॉर्म ऑफ एनर्जी है. So, my thirst of, or
my logical conclusion on this, what I'm trying to convey to you, is that energy exists in many forms, which is beyond the perception abilities of our five senses. They do exist. But मेरा एक छोटा सा इसमें एक ज़ाती हाइपोथेसिस है कि हम ऐसी, देखिए मैं आपको मिसाल दूं, ये सामने अगर आपके बल्ब लगा है और मैं अगर उसकी तरफ देखता हूं, तब when I look at it, then I'm establishing a connection. When I move away from it and move away altogether, and I'm not establishing a connection, then despite that कि वो रोशनी तो अपनी जगह मौजूद है, पर मेरा कनेक्शन नहीं है, और जब मेरा कनेक्शन नहीं है तो मैंने उसको रिकग्नाइज नहीं किया. So we need to have a belief to connect to those energy and utilize. So one of the aspects that I wanted to say कि अच्छा, अब मैं ये बात सब क्यों कर रहा हूँ? मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैं आप तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि नेचर, the trees, the oceans, the oceanic waves, these birds, these blowing winds, this ये लहलहाते हुए शाखें, they have waves, they have vibes, and we need to connect to them. Maybe in 100 years of time we would pick up that that was a quantum form of energy waves was there. Now because we have the means to recognize that, तो हम उसको बिलीव करें. लेकिन नेचर, कुदरत, फितरत हमारे इर्द गिर्द हमसे कम्युनिकेट करती है. And there is obviously sensory perception and sensory connections, but there are also extrasensory perceptions and extrasensory connections because of these waves existing. आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं इको साइकोलॉजी की. एक साइंस आ चुकी है, एक पूरी साइंस डेवलप हो चुकी है जो ये कहती है कि there is an impact of nature on how we think and how we live. So it is an impact on our psychology in the way we think. यहाँ पे आपको एक इम्पॉर्टेंट बात आपके साथ शेयर करूँ कि नेचर डेफिसिट डिसऑर्डर्स, यानी नेचर डेफिसिट डिसऑर्डर, ये एक रिलेटिवली न्यू रिकग्निशन है among the psychologists and thinkers that कि नेचर की से हमारा जो डिसकनेक्शन है, the way we have been getting disconnected, particularly the children, has been established because they have more connection with the screens and technology. We, being busy, do not have time to expose ourselves to the nature. It is causing what is called a nature deficit disorder. So जो माशाल्लाह साहिब औलाद हैं, अपने बच्चों को शुरू से, from the beginnings of their life, expose to nature. As I say, it's just not scenic. My belief and hypothesis, which I've just explained, this is more than scenic because of the energy existing there, which may be proven in 100 years' time. Now, break पे इस वक्त जाने से पहले मैं आपको कुछ इसी हवाले से बहुत सारी डायमेंशंस हैं इस प्रोग्राम की, इस टॉपिक की, और आहिस्ता आहिस्ता वी वुड डिस्कस विद द एपिसोड्स दैट वी हैव इंशाल्लाह. सो एक छोटी सी बात ब्रेक पे जाने से पहले, एक छोटा सा इफ़ेक्ट जो हम जानते हैं कि डिफरेंट इफ़ेक्ट्स हैं इन बर्ड्स के, इन परिंदों के हम पर, और इस पे बहुत सारी रिसर्च भी मौजूद है, और मैं आपको तेज़ी से आपके साथ वो King's College London has done a research, and they created an app where they send messages, and it was like
large number of participants were there in that research, over 1,000 from UK and Europe and United States, and they were volunteers. And what they were saying that they've been prompted to watch birds during the daytime, see them, listen to them, hear them, the bird songs and all that, and they reported a significant जो data collect किया गया, that there is a significant improvement in the sense of a well-being. बहुत सारी रिसर्च हैं. एक और रिसर्च है कि अच्छा ये बड़ी दिलचस्प है कि in particularly in मगरबी ममालिक में तो ये birds मौजूद होती हैं कि the abundance of the bird, afternoon abundance of the bird was positively associated with lower prevalence of depression, anxiety and stress. वो neighborhood जहाँ पे birds दोपहर के वक्त ज़्यादा हैं, उस neighborhood की जब analyze किया गया neighbors पे study, so there is a significant impact on reduction of depression and anxiety and stress. And then there is a study about the attention. If you are listening to these birds songs, then there is a study that it boosts your attention span. कभी खुद तजर्बा कीजिए, किसी wilderness में जाइए and then and observe with closed eyes, just try and listen to this birds sounds and these songs, and you would know the difference, you would feel the difference. इस पे मैं आऊँगा आपके साथ, आगे चलकर इस पे गुफ्तगू होंगी कि ज़ाहिर है कि every frequency that we hear, जो भी sound waves हैं, they have a certain frequencies. और परवरदिगार ने इन आवाज़ों को वो फ्रीक्वेंसी दी है कि जब ये फ्रीक्वेंसी हमारे ईयर ड्रम्स, हमारे कान, हमारी समातों से जब ये टकराती है, तो वो समातों से हमारे दिमाग तक चलने वाली जो सारी ब्रेन वेव्स हैं, वो रिलैक्सिंग सेरेनिटी वेव्स में कन्वर्ट होती हैं. तो ये आपके साथ और इसके हवाले से आके भी हम जिक्र करेंगे. ब्रेक पे जाने से पहले एक छोटी सी बात, और फिर हम इस इंशाल्लाह ब्रेक के बाद कुछ और सवालात को आपके साथ देखेंगे कि शेक्सपियर ने कहा था कि ऑल द वर्ल्ड इज़ अ स्टेज. कि देखिए मैं जो बात करना चाहता हूँ वो बर्ड्स के हवाले से ही है, लेकिन देखिए कि जब कोई थिएटर होता है, कोई स्टेज होता है, when the theater starts, तो स्टेज से पर्दा हटता है. The curtain moves away and the stage is set for the activity. Similarly, जब सुबह होती है, when the dawn is there, और रात का पर्दा आहिस्ता आहिस्ता हटता है, then the world stage is there. हमारी दुनिया का, हमारी जिंदगियों का स्टेज का कर्टन खुल जाता है. और मेरा ये मानना है, और हम आगे भी इसका जिक्र करेंगे with evidence based, research based, that the earliest hours of the day are the most calming and the most happiest hours. And to make that calming, relaxing, happy, joyful, serenic, जो सुबह के जो hours हैं, just the morning hours, the birds, their presence, their sounds have a major role, and we should, whenever we get a time, to connect to them, because, as I said, nature heals. We'll take a break here and then we'll come back, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mind, Body and Soul program from birth to God. पहला हिस्सा काफ़ी उस हवाले से तवील रहा है, तो अब हम बहुत ही मुख्तसर से
इस हिस्से में हम बात करेंगे. देखिए, मैं बात करना चाहता हूँ बिकॉज आई थॉट दैट वी वुड रेज द क्वेश्चंस इन द पर्सपेक्टिव ऑफ मौला इल्म कॉल, और हम सवालात उठाएंगे और आपके साथ उसका लॉजिकल एनालिसिस करेंगे, और उस लॉजिकल एनालिसिस पर गैर जज्बाती अंदाज पर फैसला करेंगे हक और हकीकत का. देखिए, ये एक सिंपल सा मुशाहिदा है, एक नेस्ट का, एक घोंसले का, जो हम रोज़मर्रा करते हैं. लेकिन अगर हम इस पर थोड़ा सा गौर करें तो हम जैसे मैंने कहा कि ये जो ज़िंदगी की कहानी है, द बर्ड्स लाइफ is amazing, and this which I'm going to talk to you I'm going to talk to you about is also an amazing aspect of their lives. देखिए, अगर मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि अगर आपको अपने घर के सामने मौजूद बाग के ऐसे ही दरख्त पर एक घोंसला बना रहा हो, you want to build a nest, then obviously you would like to, it has to be a shelter which is protective and strong. You would hire an architect. आप एक आर्किटेक्ट को हायर करेंगे. आर्किटेक्ट वो होता है जिसके पास इल्म होता है, the knowledge of algebra and mathematics, and then he goes to various colleges and universities, get that knowledge, first the basic knowledge and then the skilled knowledge, to build an architecture which could be safe and strong at those heights. ठीक है, इल्म चाहिए ना, इल्म चाहिए होगा, स्किल्स चाहिए होगी, पढ़ाई चाहिए होगी, तजर्बा चाहिए होगा. और ये में छोटी सी ये स्टिक्स हैं जिसकी बुनियाद पर ये नेस्ट बनता है. So this architect has to collect them, then have to carry them there, और फिर इन छोटी छोटी तिनकों के साथ इसको ये बिल्ड करना. This architect should know कि ये किस एंगल से जुड़ेंगी, और वो एंगल्स जो एरोडायनेमिकली सूटेबल हों. ये जो विंड्स ब्लो कर रही हैं, वो एंगल्स ऐसे होने चाहिए कि वो इन स्ट्रॉन्ग विंड्स को, थंडर स्टॉर्म्स को रेजिस्ट कर सके. So the architect should have this acumen, the skill, based on years and years of training and all that. So yes, not only that, they would also need some form of a glue to stick them together. So he should have the know-how of the chemicals. So he should be an expert of aerodynamics, and also that किस speed से wind blow करती है, किस direction से wind blow करती है, so that they can make an architectural marvel to resist that. यही करेगा ना. And now we see, and obviously the other aspect, he should have measuring instruments. वो शाख जिस पे आशियाना बनाना है, उसकी गिरफ्त कैसी है, उसका एंगल क्या है, उसकी सस्टेनेबिलिटी क्या है, उसका भी उसको इल्म होना चाहिए. And then using those measuring skills, build up a nest which is like that. और आप अपने मोहल्लों में उनको महीनों सालों मौजूद देखते हैं. Now I ask you a simple question. This particular bird build this up on its own. Not architectural, किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में नहीं गया ये परिंदा, कोई
किताबें नहीं पढ़ी हैं, उसको एरोडायनेमिक्स का इल्म कहीं से पढ़ा नहीं है, उसके पास मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स नहीं हैं किस एंगल से जोड़ना है, एंड येट a bird builds a nest strong enough, light yet strong, to resist thunderstorms, strong blowing winds, because it's a shelter for its young ones. It has to be strong. सवाल सादा सा, कोई है जो हमें बता सके, कोई मुफक्किर, कोई साइंटिस्ट, कोई एवोल्यूशनरी एस्पेक्ट। मैं इस पे भी आऊँगा कि अगर कोई एवोल्यूशन की बात करता है, एवोल्यूशनरी, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में मैं उसको भी आपके साथ बता सकता है कि ये इल्म, ये स्किल्स इस छोटे से परिंदे के ज़रखेज़ जहन में किसने उसकी पैदाइश के साथ उसे वदियत कर दी। अगर वो खुदा नहीं है तो फिर तो मेरा खुदा मौला की शान एक कौल की नज़र में वही है कि जिसने इस परिंदे को उसकी पैदाइश के साथ ये इल्म दिया। अगले प्रोग्रामों में इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी। आप दुआ है कि खुदा आपको आपके अहल खाना के साथ महफूज रखे। आमीन।